हेलो दोस्तों, SK इलेक्ट्रॉनिक्स पर आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं हम बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे रहोगे। दोस्तों ये मेरे पास 3055 का सेट आया है रिपेयर होने के लिए, मतलब ट्रांजिस्टर वाला सेट है, 4 ट्रांजिस्टर वाला है। ये टोटल हमारा दोस्तों 100 + 100 वाट में है, यानी कि 200 वाट का। दोस्तों ये क्या है, दोनों साइड बिल्कुल बंद है, जबकि प्रॉब्लम एक साइड पर दिख रही है, लेकिन एक साइड पर बिल्कुल क्लियर दिख रहा है। काफ़ी दिन से सेट रखा भी हुआ था। देखिए ये वाले इसमें ट्रांजिस्टर लगे हैं 3055 के मेटल वाले, 21 3055 जो मेटल में आते हैं। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे फ़िलहाल एक साइड पे लगा रखा है न्यू। जो इसका ग्राउंड है दोस्तों निगेटिव वाला, यानी कि स्पीकर को दोनों तीनों चारों का यानी कि एक ही होता है, लेकिन जो प्लस है वो लेफ़्ट साइड का अलग, राइट साइड का अलग। यहाँ पे देखिए, ये देखिए दोस्तों सफ़ेद और ग्रे जो है वो अलग अलग है, और जो दोस्तों आपका बैंगनी कलर है वो दोस्तों ग्राउंड है। तो दोस्तों सेट में कोई भी साउंड नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। स्टेप बाय स्टेप कैसे चेक करेंगे, कहाँ से स्टार्टिंग करनी चाहिए, कैसे टेस्ट करेंगे, कौन सा पार्ट ख़राब है, किस पार्ट ख़राब होने से क्या फ़ॉल्ट आता है। तो सबसे पहले हम वॉल्यूम पे और सेलेक्टर स्विच पे उंगली रख के देखते हैं। इसमें कोई करंट नहीं होता है, बेफिक्र रहिए। जो सेलेक्टर स्विच होते हैं देखिए, इन पे मैं उंगली रख के देख रहा हूँ तो कोई भी हमिंग नहीं आई, वरना हमिंग सी आ जाती है अगर आपके चैनल ठीक होते। ये देखिए मैं दूसरी साइड लगा रहा हूँ, देखिए दूसरी साइड लगा दिया। यहाँ पे भी देखिए ये लगा हुआ है, देखिए दोनों साइड लगा दे। इधर देखिए कोई भी नॉइज़ नहीं है, मतलब दोनों साइड पे कोई भी नॉइज़ नहीं है। भाई जैसे सपोज़ करो वॉल्यूम के तार ख़राब लग रहे हो या वॉल्यूम ख़राब हो गया हो, तो हाथ लगाने पे पी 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 इस तरह साउंड्स आता। तो देखिए दोस्तों यहाँ में आप साफ साफ दिख रहा है, एक रेजिस्टेंस बिल्कुल पूर्ण रूप से जली हुई है। इसकी क्या वैल्यू हो सकती है, इसका जलने का क्या रीज़न हो सकता है, और ये जली किस कारण से है, तो वो सब चीज़ पूरी डिस्क्रिप्शन और पूरा डिटेल में आपको बताएंगे। साथ में प्रैक्टिकल, आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल लाइव वीडियो देंगे, कैसे रिपेयर करना है, कैसे कैसे क्या चेक करना है, पूरा कंप्लीट बताएंगे। इसलिए आपसे अनुरोध है कि वीडियो को लास्ट तक बने रहें। अगर वाकई में आप सीखना चाहते हैं एम्पलीफायर का काम, तो दोस्तों आप पूरी वीडियो को देखना। तो दोस्तों सबसे पहले हम सेट की जो ये प्लेट है बोर्ड को खोल लेते हैं। दोस्तों जो हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करना, फ्री में नॉलेज मिल है, क्या दिक्कत है। और अगर आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपको ऐसी ज्ञान मिलता रहेगा। बिल्कुल हमारे यहाँ पे लाइव वीडियो बनती है। क्या होता है, हमारे यहाँ पे रिपेयरिंग आती है, हम बिल्कुल लाइव वीडियो बनानी स्टार्ट कर जाते हैं। ढक्कन कस्टमर ने खोल रखा था, वरना ढक्कन भी आपके सामने खुलता। हमारी वीडियो में यही खास बात है। तो सबसे पहले क्या करना है हमें, देखिए ऊपर सेक्शन में जितना भी इसमें 2 सेक्शन है। ये हमारा दोस्तों स्टीरियो सेट है, यानी कि दो ट्रांजिस्टर एक तरफ एक साइड के, 2 ट्रांजिस्टर एक तरफ एक साइड के। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले क्या करना होता है, हमें जो चारों ट्रांजिस्टर है वो आइडेंटिफाई, मतलब एक तरह से ये जांचना होता है कि चारों ट्रांजिस्टर वर्किंग में है या नहीं है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ट्रांजिस्टर के वायर हटाने हैं। फ़िलहाल जिस साइड पे हमारी ख़राबी लग रही है, मतलब जिस साइड पे यहाँ पे ये रेजिस्टेंस जली हुई है, इस रेजिस्टेंस का जलने का रीज़न हो सकता है ये ट्रांजिस्टर भी ख़राब हो सकते हैं। और एक ट्रांजिस्टर यहाँ पे अगर मैं देख रहा हूँ गौर से, तो ये फटा हुआ भी है, देखिए, जो कि 548 लगते हैं। इसमें 2 NPN 2 PNP छोटे वाले लगते हैं, या जो बड़े वाला है एक NPN होता है, एक PNP होता है। ठीक है दोस्तों, और जो बड़े वाले लगे हुए हैं एक NPN है, एक PNP है। तो यहाँ पे दोस्तों ये छोटे वाले ट्रांजिस्टर हैं, ये शॉर्ट हो जाते हैं, तब हमारी ये दिक्कत आती है। मतलब शॉर्ट हो जाते हैं, अपने अंदर ये पिनों को आपस में शॉर्ट कर लेते हैं, जब फूक जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो उससे क्या होता है, ड्राइव पे हमारा करंट चला जाता है, मतलब वोल्टेज चली जाती है। वोल्टेज जाने से ट्रांजिस्टर क्या करता है, आउटपुट में वोल्टेज देने लगता है। जब आउटपुट में वोल्टेज देता है तो स्पीकर में इस तरह का साउंड बनता है, मतलब हमिंग बनती है। तो वो किस रीज़न से, इसी रीज़न से बनती है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जितने भी हमारे फिजिकली चीज़ें दिख रही हैं इसमें ख़राब, वो तो निकालेंगे। साथ में जिस चीज़ के लिए वो लगाया जा रहे हैं वो चीज़ हमें टेस्ट करनी होगी। तो दोस्तों पहले सीधे हाथ के चैनल को रिपेयर करते हैं, फिर उल्टे हाथ के को देखेंगे। सीधे हाथ के यानी कि जिधर ये येलो ब्लू ग्रीन के जो वायर लगे हैं, यानी कि ये एक चैनल है हमारा और दूसरी तरफ एक चैनल है। फिलहाल ये चैनल भी डेड है, वो वाला चैनल भी डेड है। फिलहाल एक चैनल रिपेयर करेंगे, दूसरे को भी फिर बाद में देखेंगे। तो सबसे पहले दोनों चैनल के एक साइड के हमने दोनों ट्रांजिस्टर के तार हटा दिए, मतलब 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं एक साइड पे, ये हमने तार हटा दिए। अब जो जो फिजिकली चीज़ें हैं, मतलब जो जो हमें फुकी हुई लग रही हैं दिखने में, वो हटाएंगे, इसके अंदर से निकालेंगे। ठीक है, हमने मल्टीमीटर कंटिन्यूटी मोड पे लगाया। तो एक बार हम निकालने से पहले बड़े वाले ट्रांजिस्टर जो हैं इसके अंदर एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए पहला PNP ट्रांजिस्टर A940, ठीक है, PNP ट्रांजिस्टर है। यहाँ पे दोस्तों 139 140 भी लग जाते हैं, BD 139 BD 140, वो को मैंने अदर वीडियो में बता रखी हैं, उसकी बात में करेंगे।
पहले हम यहाँ पे पहले दोनों ट्रांजिस्टर को निकालते हैं, साथ में दोस्तों जो छोटे वाले ट्रांजिस्टर उनको भी निकालते हैं, क्योंकि दोस्तों सबसे ज़्यादा जो फॉल्ट बनता है ये दो ट्रांजिस्टर ये वाले, और जो 4 ट्रांजिस्टर 2 NPN 2 PNP लगे हैं, 547 और 548 और 557 और 558, और 557 558 एक है, और 547 और 548 एक है। ठीक है दोस्तों, कभी आप कन्फ्यूजन हो जाओ बाद में कि 47 नहीं मिल रहा 48 लगा दें, 48 नहीं मिल रहा 47 लगा दें, दोनों एक है, लेकिन 57 और 47 में अंतर है। 47 NPN है, 57 PNP है। ठीक है, तो उसमें कन्फ्यूज़न मत रखना। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो देखिए बहुत सारे कंपोनेंट हमने इसमें से निकाल दिए हैं, ट्रांजिस्टर वगैरह पड़े हुए हैं साइड में। देखिए ये जितने हमें फिजिकली प्रॉब्लम लगी हमने सभी निकाल दिए। एक रेजिस्टेंस भी जली हुई थी। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो आपका दोस्तों PNP ट्रांजिस्टर है उसके जो चलाने के लिए बेस पे रेजिस्टेंस लगती है वो दोस्तों 47 ओम से लेकर 100 ओम के बीच में लग जाती है। और ये रेजिस्टेंस है हमारी दोस्तों बड़े वाली मेन जो आउटपुट जाती है स्पीकर की, उन पे जो लगता है पॉजिटिव वाले पे। तो एक बार इनको भी टेस्ट करना होगा। ये दोस्तों 0.5 ओम 10 वाट की होती हैं, तो इन पे रीडिंग आएगी दोस्तों आधा ओम, यानी कि एक तरह से 0 ही आएगी। मल्टीमीटर चेक करें तो इनको भी चेक कर लेते हैं। ये भी चालू होनी चाहिए, बीप साउंड आएगा इन पे। तो देखिए दोस्तों, ये भी देखिए एक आ रहा है, ठीक है। अगले टेस्ट करते हैं। ये देखिए ये भी ठीक है। तो दोनों रेजिस्टेंस तो हमारी ओके है। तो दोस्तों एक बार ये जो ट्रांजिस्टर निकाले हमने इनको भी चेक कर लेते हैं, जो कि A940 है। दूसरा दोस्तों वो भी उसका भी नंबर देख लेंगे, पर नंबर को छोड़िए, एक NPN एक PNP है। जो A940 है वो PNP ट्रांजिस्टर है, दूसरा जो इसमें लगा हुआ वो NPN ट्रांजिस्टर है। तो यहाँ पे इसको टेस्ट कर रहे हैं हम। देखिए ये देखिए कोई शॉर्टिंग नहीं है। बेस कलेक्टर एमीटर इस तरह से इसकी। तो ये हमारा दोस्तों PNP है, तो निगेटिव हमने रखा, पॉजिटिव को घुमाया। अब इस पर पॉजिटिव रखेंगे, निगेटिव को घुमाएंगे 2 बार, क्योंकि बेस टू कलेक्टर बेस टू एमीटर टेस्ट करना होता है, कोई भी ट्रांजिस्टर हो चाहे। ठीक है ना, ये चीज़ हमेशा याद रखना, दिमाग में रखना, बेस टू कलेक्टर बेस टू एमीटर। तो देखिए बेस टू कलेक्टर बेस टू एमीटर कोई शॉर्टिंग नहीं है, ना तो एमीटर टू कलेक्टर कोई शॉर्टिंग है। तो ये शॉर्टिंग नहीं है, रीडिंग बिल्कुल ओके आ रही है। देखिए अगर इनके बीच में कोई बीप साउंड आता है या 100 150 200 रीडिंग आती तो समझ जाते दोस्तों ये शॉर्ट है। तो इसका मतलब ये वाले ट्रांजिस्टर हमारे दोनों ओके हैं। तो इन ट्रांजिस्टर को हम वापसी में ऐसे ही लगा देंगे, जिधर से आपने हटाई उधर की तरफ कोई डायरेक्शन लगानी है। वरना आप ये देख सकते हो कि बेस किधर है, बेस पे दोस्तों ड्राइव मिलती है, और दोस्तों जो हमारे NPN ट्रांजिस्टर होते हैं उसके कलेक्टर पे वोल्टेज आते हैं, एमीटर पे जाते हैं। ठीक है, उस हिसाब से भी देख सकते हो। वो चीज़ हमने बहुत डिटेल में समझा रखी है, पर लेकिन मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ। अगर आपको कोई कन्फ्यूजन बनती है तो दूसरी साइड में देख सकते हो। अगर आपके पास कोई नया एम्पलीफायर आता है तो हमेशा आपको ये याद रखना है, उसका पूरा फ्रंट से और बैक से हमेशा बोर्ड का फ़ोटो क्लिक करके आपको सेव रखना है। अगर आप वाकई में मैकेनिक हो या इंजीनियर हो, काम करते हो, तो इससे बेनिफिट क्या होगा, किसी वजह से अगर अदरवाइज़ कोई कंपोनेंट बिल्कुल बर्न हुआ होगा, आपको वैल्यू में कन्फ्यूजन हो रही हो, तो दोस्तों बोर्ड में वहाँ से आपको हेल्प मिल जाएगी काफ़ी सारी। काफ़ी बार हम भी ये कर लेते हैं, क्योंकि हम कोई दाता भगवान नहीं है, हम भी आपकी तरह एक आम इंसान है। बस थोड़ा सा हम दिमाग ज़्यादा लगा लेते हैं इन कामों में। बहुत से हमसे भी ज़्यादा भी लगाते हैं, हमसे कम भी लगाते हैं। हम ये नहीं कहते कि हम एक्सपर्ट हैं ये चीज़ें, भाई ये हम अपने अंदर ये यकीन रखते हैं साउंड सिस्टम के हम एक्सपर्ट हैं, हम बिल्कुल कर देंगे उस चीज़ को। अपने काम के हम माहिर हैं दोस्तों, सब अपने अपने काम के माहिर होते हैं। सभी के पास हर तरह का ज्ञान नहीं होता, और सभी के पास ऐसा भी नहीं होता कि उस पर कोई ज्ञान ना हो। तो दोस्तों देखिए ये हमने ट्रांजिस्टर वापसी ऐसे ही लगा देने हैं। ये ट्रांजिस्टर बिल्कुल ओके हैं, इनको आपको कोई भी अब रिप्लेस वगैरह करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप कर सकते हो आसानी से इन्हें ऐसे लगा के। अगर आपके पास ये ट्रांजिस्टर नहीं है तो मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों, 2027 या जो आपका दोस्तों चलो ये समझ लें A940 जो ट्रांजिस्टर है वो PNP ट्रांजिस्टर है, जो कि आप 140 ट्रांजिस्टर उसकी जगह लगा सकते हैं। दूसरा आप दोस्तों एक जो अगला ट्रांजिस्टर है दोस्तों 139 यानी कि BD 139 ट्रांजिस्टर दूसरा उसकी जगह रिप्लेस में लगा सकते हो। पर डिपेंड करेगा बेस कलेक्टर एमीटर देख के, उस हिसाब से आपको लगाना है। ये रिप्लेस में लग जाते हैं। रिप्लेस में तो काफ़ी सारे ट्रांजिस्टर जो कि आसानी से लग जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हमें क्या देखना होता है, NPN और पोलरिटी प्लस माइनस, मतलब बेस कलेक्टर एमीटर, ठीक है ये, और उसके एम्पियर मतलब कितनी वो किस जगह पे लग रहा है, इतनी एम्पियर का हम लगा सकते हैं क्या, तो वो चीज़ देख के लगानी होती है।
उसके बराबर का एम्पियर का होना चाहिए या उससे थोड़ा ऊपर का हो, ठीक है, उससे लोवेस्ट ना लगाएं। अब 202 ट्रांजिस्टर हमारे 547 है यहाँ पे, यानी कि, और 202 से ट्रांजिस्टर है हमारे 557, यानी कि 548 भी हैं और 557 भी हैं। तो 57 जो है दोस्तों वो आपके पीएनपी ट्रांजिस्टर हैं, और जो दोस्तों 48 है वो दोस्तों एनपीएन ट्रांजिस्टर है। तो दोस्तों जो हमने छोटे वाले 4 ट्रांजिस्टर इसके अंदर से निकाले थे, आपको ये चारों रिप्लेस करने हैं। सबसे पहले जो बोर्ड की बाहर की तरफ रेजिस्टेंस की तरफ लगेंगे मुंह करके, वो लगेंगे एनपीएन ट्रांजिस्टर दोनों, यानी कि आपके ये कह सकते हो 547 या 548। फिर दोस्तों उससे आगे की तरफ 2 जो ट्रांजिस्टर हैं वे लगेंगे 557 या 558 ट्रांजिस्टर, ठीक है, उसका बेस बीच में होता है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। तो ये हमने दोस्तों 557 वाले भी 2 परे लगा दिए और 548 वाले भी 2 पूरे लगा दिए। और अब ये जो रेजिस्टेंस बुक थी हम यहाँ पे 47 ओम की लगा देंगे। हाफ वाट, क्वार्टर वाट या 1 वाट कितनी भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये एक तरह से उसको ड्राइव करने के लिए, मतलब ऑन कराने के लिए, इससे कोई इतना वो इफेक्ट नहीं पड़ेगा वो इस पर कि आपने हाफ वाट लगा दिया, क्वार्टर वाट लगा दिया, 1 वाट लगा दिया, उससे कोई दिक्कत नहीं है। आपके पास जो अवेलेबल हो वो लगा दिए, लेकिन वो जो है ना वैल्यू वो सेम होनी चाहिए। वैल्यू का मतलब मेरा जो उसकी वो है रेजिस्टेंस है, मतलब 47 ओम है, तो दोस्तों इतना चल जाएगा कि 4800 या 4600 इतना भी चल जाएगा। इससे ऊपर लगाना चाहते हो तो 100 ओम्स तक की भी लगा सकते हो। वो ये इसमें सर्किट में हम लगा के देते हैं, इसलिए बता रहे हैं। अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई है, साउंड भी बिल्कुल वही मिलता है। तो दोस्तों हमने सभी ट्रांजिस्टर की सोल्डिंग कर दी है, सफाई कर दी है और आपके सामने लगा के दिखा दी है। कौन सा ट्रांजिस्टर कहाँ लगेगा ये भी आपको बता दिया है, ठीक है जी। सबसे पहले कोने पे ट्रांजिस्टर कौन से लगे हैं ये बता दिए, इसमें 2 छोटे कौन से लगे हैं, बड़े कौन से लगे हैं, रेजिस्टेंस पे कितनी वैल्यू आनी चाहिए, ये सारी चीज़ हमने क्लियर कर दी। कौन सा रिप्लेस करते हैं वो भी क्लियर कर दी। अब हमारा बोर्ड ये ओके है, यानी कि एक साइड ओके है। तो इसको अब फाइनली टेस्ट करने से पहले पीछे के 2 ट्रांजिस्टर लगे हैं एक साइड पे, वो भी टेस्ट करने हैं, जो कि दोनों एनपीएन ट्रांजिस्टर है। एनपीएन ट्रांजिस्टर पे क्या होता है, बेस, कलेक्टर, एमीटर। ये जो बॉडी, ये मेटल वाला होता है, इसका बॉडी होती है कलेक्टर। अगर आपके सामने ट्रांजिस्टर रखा हुआ है, मैं भी आपको इसकी फ़ोटो दिखाऊंगा, ट्रांजिस्टर रखा हुआ है तो पहली पिन तो दोस्तों रहेगी वो बेस की, फिर बॉडी वाली कलेक्टर की। जैसे आप देख सकते हो ऊपर गैप कम है, नीचे गैप ज़्यादा है, तो ऊपर गैप कम है, उल्टे हाथ पे दोस्तों बेस रहेगा, सीधे हाथ पे एमीटर रहेगा, बॉडी उसकी कलेक्टर रहेगी। इस हिसाब से चेक करना है। तो बेस टू कलेक्टर, बेस टू एमीटर, इस तरह से रीडिंग चेक करनी है। ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। इस पर पहले वाला ट्रांजिस्टर जो है उस पर रीडिंग गलत आ रही थी, तो हम इस ट्रांजिस्टर को ओपन कर देंगे, ठीक है ना। पहले ट्रांजिस्टर पे शॉर्टिंग थी, हाफ शॉर्टिंग। दूसरा ट्रांजिस्टर ओके, आपने देख लिया अभी मीटर में। तो इस ट्रांजिस्टर को हम यहाँ से निकाल देंगे, इसे रिप्लेस कर देंगे। इसमें एक ट्रांजिस्टर दोस्तों एक्स्ट्रा लगा है, एक बार उसे टेस्ट कर लेते हैं, क्या पता वो ट्रांजिस्टर ठीक हो तो उसकी जगह उसको रिप्लेस कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। दोनों एक ही हैं दोस्तों। यहाँ पर आप 5200 भी यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिपेंड करता है हीट सिंक आपकी हैवी होनी चाहिए। देखिए दोस्तों ये ट्रांजिस्टर हमने निकाल दिया है। अब दोस्तों दूसरा ट्रांजिस्टर इसके बराबर में एक लगा हुआ है जो कि बिल्कुल खाली है, उसका नंबर 3055 ही है। तो बेस टू कलेक्टर, बेस टू एमीटर, एक बार रीडिंग चेक कर लेते हैं। इस पे शायद ग्लू लगी हुई है एक पिन पे। देखिए बेस टू कलेक्टर और यहाँ बेस टू एमीटर, रीडिंग ओके है। तो इस ट्रांजिस्टर को यहाँ से बाहर निकालेंगे और जिधर की तरफ है उधर ही लगा देंगे। अब बहुत से कहेंगे कि सर आप यहाँ से वायर बड़ा करके लगा सकते हो, और उसमें कन्फ्यूजन में मैं डालना नहीं चाहता आपको भी, और ना अगला बंदा अगर नेक्स्ट टाइम रिपेयर करे उसको भी। तो जहाँ पे जौन सा लगा है मैं उसको वहीं लगाऊंगा, क्योंकि हमारे बस की नहीं है कि दोस्तों किसी को गलत काम करके दें या गंदा काम करके दें, उसमें हमें भी अच्छा नहीं लगेगा नेक्स्ट टाइम काम करते हुए, आपको भी अच्छा नहीं लगेगा किसी वजह से आपके पास आ गया वो, या कोई अदर कोई भी कर रहा हो, है तो मैकेनिक ही। तो दोस्तों इस ट्रांजिस्टर को हम इसके अलग लगा देते हैं। आपके पास हीट कंपाउंडर है तो लगा दीजिए, वरना ना भी लगाओगे तब भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये हीट सिंक इसी के लिए खास बनी हुई है। 2 पेज से कसी होता है ये, बिल्कुल एकदम फ्लैट एरिया पे। अगर इसके जगह आप दोस्तों वैसे ट्रांजिस्टर लगाओगे जैसे 5200 होते हैं, वो इस हीट सिंक पे वर्क नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि इस पे हीट सिंक डिज़ाइन ही उस हिसाब से है, बहुत सारा स्पेस खाली रहेगा, वो जल्दी जल्दी फूकता रहेगा। तो ऐसा गलत काम ना करें। 5200 के लिए हीट सिंक अलग आती है, और 3055 वाले जो ये मेटल वाले होते हैं इनके लिए हीट सिंक अलग बनी होती है डिज़ाइन, ठीक है ना। तो दोस्तों ट्रांजिस्टर लगा दिया। अब आपको दोबारा फाइनली एक बार चेक करा के दिखा देता हूँ।
ट्रांजिस्टर का मैं फिर से बता रहा हूँ, मेथड यही है, बेस टू कलेक्टर, बेस टू एमीटर, मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी मोड पे लगा के चेक करने का। पीएनपी एनपीएन की जांच मैंने बता रखी है कैसे करनी है, वो बहुत इजी है। देखिए ठीक है ना, रीडिंग ओके आ रही है। जब आप ट्रांजिस्टर लगा रहे हो इसके साथ प्लास्टिक का कवर ज़रूर लगाएं साइड में, या पीछे भी लगा सकते हो, जिससे कोई वायर वगैरह ट्रांजिस्टर टच ना हो। तो यहाँ पे 3 वायर को हम जॉइंट कर लेते हैं बेस कलेक्टर एमीटर में, कोई सा कलर पे भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब बोर्ड में बेस कलेक्टर एमीटर कैसे पहचानेंगे? जो ट्रांजिस्टर से जो एक पिन आई हुई है वो बेस होती है, और बीच वाली कलेक्टर होती है, और साइड की दोस्तों सप्लाई पिन होती है इसकी आउटपुट की, यानी कि एमीटर। ठीक है ना, इस हिसाब से यहाँ पे कनेक्शन करने होते हैं। वैसे बोर्ड पे लिखा हुआ भी है, नहीं लिखा तो मैंने बता दिया, अब यहाँ पे देख लीजिए साफ साफ वैसे लिखा है बेस कलेक्टर एमीटर। तो दोस्तों हमारे ट्रांजिस्टर कनेक्शन हो गए, कौन सा ट्रांजिस्टर कहाँ लगना है वो बता दिया, नंबर बता दिया, कोई और सा कैसे लगा सकते हो वो भी बता दिया, बहुत ईजी कर दिया आपके लिए मैंने। अब हम इसको एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो बोर्ड में प्लग को लगाऊंगा, पहले प्लेट को यानी कि बॉडी, इसे बोर्ड को सेट कर लेता हूँ और सेट को ऑन करके देखेंगे अभी। तो हमने यहाँ पे सेट को ऑन कर लिया है, सेट ऑन हो गया है। तो वॉल्यूम पे जैसे मैं हाथ लगा रहा हूँ, कोई भी इस तरह की अभी हमिंग हमें नहीं मिल रही है, कोई भी हमिंग सी नहीं मिल रही। अब क्या करते हैं, एक बार देखते हैं कोई बोर्ड में से वॉल्यूम के तार तो नहीं हटे हैं। देखिए वॉल्यूम के तार नहीं हटे हैं, लग रहे हैं ये पीले वाला ग्राउंड है, और ग्रीन और ऑरेंज दोस्तों वो लेफ़्ट राइट है, यानी कि दोनों चैनल का है। तो हम क्या करेंगे, वॉल्यूम पे से एक बार तार हटा के जब हाथ से एक बार टच करके देखेंगे नॉइस आ रही है नहीं आ रही है। तो देखिए दोस्तों, हमने यहाँ से ये देखिए जैसे मैंने वॉल्यूम पे से तार हटाए नॉइस आने लगी, इसका मतलब वॉल्यूम भी हमारा ख़राब है। इसको एक बार रिप्लेस कर देंगे, क्योंकि काफ़ी दिन हो जाता है तो वॉल्यूम ख़राब हो जाते हैं। तो जल्दी से रिप्लेस करते हैं, आपका समय बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे। वॉल्यूम के कनेक्शन बहुत ईजी हैं, फिर भी हम आपको दिखाएंगे। कार्ड पे से जो ऑडियो आ रही है, कार्ड पे से ऑडियो जा रही है सेलेक्टर पे, सेलेक्टर पे से सीधा हम दोस्तों वॉल्यूम पे तार लगा देंगे, उससे सेलेक्टर का काम खत्म हो गया है। क्यों? सेलेक्टर पहले कब यूज़ होया करते थे, जब होते थे कि ऑक्स को लिए सेलेक्टर को दबाएंगे अंदर, फिर माइक के लिए अलग दबाएंगे। लेकिन अब सारे फंक्शन एक कार्ड में आ रहे, तो कार्ड से डायरेक्ट आप वॉल्यूम को कनेक्शन दीजिए, उससे तो बेटर कुछ नहीं है। आपकी दिक्कत खत्म हो जाएगी और सारी समस्या खत्म हो जाएगी, सिर्फ डिजिटल सिस्टम रह गया, तो वो सिरदर्दी खत्म। तो दोस्तों हमने यहाँ पे टोन निकाला B50K का है, तो दोस्तों आप इसकी जगह B50K B47K लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके पास नहीं है इमरजेंसी में तो 100K का लगा सकते हो। तो दोस्तों हमने टोन लगा दिया, कस दिया, कैमरा दूसरी तरफ लेके चलते हैं। अब आपको कनेक्शन समझाते हैं। फर्स्ट साइड पे अगर बैक साइड से है, पहला दोस्तों ग्राउंड, दूसरा आउटपुट यानी कि जो बोर्ड की तरफ से आया हुआ है लेफ्ट राइट, और तीसरा दोस्तों इनपुट यानी कि जो आपका कार्ड से जो इनपुट लगेगा। तो हम यहाँ पे इसकी पिनों पे सोल्डिंग कर लेते हैं और आपको अभी दिखाते हैं कैसे करना है आपको। देखिए 3 तार है हमारे, हरा और ऑरेंज तो दोस्तों लेफ़्ट राइट है, पीले वाला हमारा ग्राउंड है। तो पीले वाले की हमने शुरू में पहले चैनल और दूसरे चैनल के ग्राउंड एक जगह मिला लिया। दूसरे दोस्तों आउटपुट हैं ग्रीन और यानी कि ऑरेंज, यानी कि जो बोर्ड पे गए, ये आउटपुट पे लग गए। अब इनपुट के, ये हमारे पास इनपुट के हैं ग्रीन और दोस्तों येलो, तो ये इनपुट पे लगा दी हमने मेन वॉल्यूम की। ग्राउंड ऑलरेडी कनेक्टेड है, हमारा बोर्ड से डायरेक्ट कनेक्ट है। तो ये तो हो गया दोस्तों वॉल्यूम के कनेक्शन। ठीक है जी, हमारा चैनल दोनों साइड देख लेंगे अभी जब बजा के। एक साइड तो हमने ओके कर दी है, हमने आपके सामने वॉल्यूम डाल दिया। अब सेट को ऑन करके, स्विच ऑन करके, चैनल चला के, वॉइस वगैरह देख के सब कुछ कंप्लीट करके देंगे। बेस टेबल में कोई दिक्कत बनती है तो दोनों टोन चेंज कर दीजिए, 100% प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए, ये टोन थोड़ा ढीला है इसके अंदर, ये नॉब टूट रही है, मैं इसको बाद में फेविक्विक से फिक्स करके अभी आपको दिखाता हूँ। इस तरह से दोस्तों फॉल्ट फाइंड करना होता है, चेक करना होता है कौन सा ट्रांजिस्टर लगेगा। मैंने आपको बता दिया इसका इजी तरीका। ये देखिए दोस्तों, साउंड आ गया इसमें। देखिए बेस टेबल काम कर रहे हैं, क्योंकि इससे जो बॉक्स है वो काफ़ी दूर रखा है, हमारे यहाँ पे पूरी टीम वर्क करती है। ये देखिए बेस टेबल काम कर रहे हैं इसके बढ़िया तरीके से। ये देखिए, ठीक है, ये साइड हमारी बिल्कुल ओके चल रही है। ठीक है जी,
सेट को ऑफ करके ऑन करके देख लेंगे और दूसरी साइड भी अभी चेक कर लेंगे। तो दोस्तों हमारा जो सेट है वो एम्पलीफायर अब बिल्कुल ओके हो चुका है। फिर अब दूसरी साइड चेक कर लेते हैं, दूसरी साइड में कोई दिक्कत बनती है तो उसको भी ठीक करेंगे। अभी दोनों साइड चेक कर लेंगे, क्योंकि एक साइड हमें वैसे क्लियर लग रही है देखने में, पर लेकिन फिर भी दोस्तों क्या फॉल्ट है वो ऑन करने पता लगेगा। ये देखिए ठीक है, काम कर रहा है। ठीक है जी, अब मैं दूसरी साइड और चेक कर लेता हूँ। देखिए मैंने दूसरी साइड ऑन कर लिया है। अब देखिए ऑन करता हूँ, ये देखिए ये लगा लिया तार। ठीक है जी, ये ओके है। और वो साइड हमारे दोस्तों चल ही रही है। ठीक है, अभी मैं एक हाथ से कैमरा पकड़ रखा है, एक हाथ से तार लगाऊँ। तो दोस्तों दोनों साइड हमारी ओके हो चुकी हैं, एम्पलीफायर पूरा रेडी हो चुका है। देखिए इतनी मस्त तरीके से आपको समझाया हमने, बहुत ईजी तरीके से। कुछ भी कंफर्म के लिए कुछ भी प्रॉब्लम हो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। हमें अच्छा लगता है जब आप दोस्तों लाइक करते हो, हमारा मोटिव होता है, हमें अच्छा लगेगा, क्योंकि हम नेक्स्ट वीडियो जो भी बनाएंगे अच्छा लगता है हमें भी बिल्कुल। तो आज के लिए इतने दोस्तों, कुछ भी प्रॉब्लम था हमें ज़रूर बताना। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। आपका दिन शुभ हो, आप सभी अच्छे रहें, बहुत खुश रहें दोस्तों, काम करते रहें, त्यौहार मनाते रहें। त्योहारों का दिन चल रहा है अब, और आपका दिन सफल रहे, मंगलमय रहे दोस्तों।